हेलो गाइस, कैसे हो आप सब। तो हम आ चुके हैं अपने क्यारी में, देख सकते हो आप मेरे पीछे। दीदी और अब ये हम प्याज नहीं निकालते। नहीं, अभी नहीं निकालना, अभी अच्छे से नहीं हुआ है अभी। तो अभी हम आ बड़ी हो चुके गई है। हैं अपने पौधों में पानी डालने, ताकि अच्छी पौधे हों। और दीदी हम ये देख मेरा अपने पौधा क्यारी में जो मैंने लगाया। प्यांस ने भी इसमें से एक पौधा लगाया है वहाँ पर। तो देखो हमारा कितना अच्छा ये लौकी हो रही है, और वहाँ पर फूल हो रहा है, क्योंकि मैं आपको दिखाती हूँ।